हिमाचल प्रदेश में व्यवस्था परिवर्तन वाली सरकार ने आम जनता को करारा झटका दिया है। हिमाचल पर्यटन विकास निगम की शिमला में बनी लिफ्ट का किराया 2 गुना हो गया है। लिफ्ट में आवाजाही के लिए अब लोगों को 20 रुपये चुकाने होंगे। इसके अलावा गलेज के लिए भी अतिरिक्त 20 रुपये किराया तय किया गया है। हिमाचल पर्यटन विकास निगम ने वरिष्ठ नागरिकों को मिलने वाली 30% छूट को भी पूरी तरह से खत्म कर दिया है। अब सभी को लिफ्ट में आवाजाही के लिए 20 रुपये चुकाने होंगे। वीरवार तक लिफ्ट में आवाजाही का किराया 10 रुपये प्रति व्यक्ति था, जबकि वरिष्ठ नागरिकों को लिफ्ट में आवाजाही के लिए 7 रुपये चुकाने होते थे। पर्यटन सीजन के दौरान अचानक इस किराए में बढ़ोतरी की वजह से आम जनता को करारा झटका लगा है। हालांकि पर्यटकों पर इसका ज्यादा प्रभाव तो नहीं पड़ा, लेकिन रोजाना आवाजाही करने वाले लोगों की जेब पर अतिरिक्त बोझ पड़ गया है। इसके अलावा लोग वरिष्ठ नागरिकों को मिलने वाली छूट को भी खत्म किए जाने से नाराज नजर आ रहे हैं। आज के समाचार के लिए शिमला से नुपुर वर्मा की रिपोर्ट।